देखो बस ये फुल का काम कर रहे हैं अभी हम लोग। सजावट कंप्लीट है। ये अलीगढ़ में काम हुआ था। ये लो, इसका लुक देख लो आप। ये है पैसेज। पैसेज में सारा कितना सारा कपड़ा देकर सजाया। हम लोग बस फुल का काम कर रहे हैं। फुल का काम ख़त्म होने के बाद ये वीडियो बना रहे हैं। काम देखो ये पैसेज का व्यू ऐसा कितना बड़ा है, देखो बहुत बढ़िया है। अभी हम लोग जा रहे हैं स्टेज का पास। ये देखो कितना बड़ा है पैसेज। वो जो रंग दिख रहा है और नरिया पत्ता का है। और ये बड़ा बड़ा झूमर लगता है। ये असली पैसेज का भी राजस्थान का स्टाइल पे किया है। राजस्थान का छाता है। और ये है लाइट का भी। ये है गेट। ये है स्टेज का गेट एंट्री। अभी हम लोग पहुँचने वाला है ये स्टेज पे। ये सेल्फी स्टेज, इसमें सेल्फी लेता है और बुफे पे लगाया। कितना बड़ा एरिया है देखो। ये बैठ के खाना पीना के लिए। उधर जो दिख रहा है वो है स्टेज। इसका मेन लुक है उधर। कपड़ा का स्टाइल देखो कितना बढ़िया से किया है हम लोग। डीजे प्रोग्राम की लाइट चल रहा है।